अच्छा ये देखें, अभी प्ले देखें, इसको मैं ला रहा हूँ तो कितनी प्ले आ रही है ये। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ नसार खान, आप देख रहे हैं कार टिप्स। अच्छा नाज़रीन, आज मैं आपको एक अहम वीडियो और एक अहम टॉपिक पे बात करने वाला हूँ। ये मेरे हाथ में एक किट पकड़ी हुई है, अल्टीमा की ये किट है, अल्टीमा NTC। ये अलाई खड़ी है यहाँ पर। इस गाड़ी में एक आवाज़ आ रही है, जैसे ही गाड़ी कच्चे पे जाती है तो कड़ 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 टक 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 की बहुत ज़्यादा आवाज़ें आती हैं। तो उसके जो पीछे जो क्लिपर हैं ये मिलते नहीं हैं नियो, ठीक है। ये नियो अगर लेंगे हम, यानी कि नियो तो आते ही नहीं है, अगर ओल्ड में हम लेंगे, यूज़ में लेंगे तो उसमें काफ़ी महंगे हैं, काफ़ी कॉस्टली। इसकी ये किट मिल जाती है। किट में क्या क्या चीज़ें होती हैं ये मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें, यहाँ पर किट में बहुत कुछ होता है और यहाँ पर मैं अभी इनकी प्ले करके भी दिखाता हूँ आपको। आगे वाले व्हील की हमने चेंज कर दी है, उसके ऊपर हमने वीडियो बनाई हुई है। ये बैक व्हील की हम चेंज करेंगे। वीडियो आप पूरी देखें ताकि आपको समझ आ सके। अक्सर गाड़ियों में टक टक की, कड़क कड़क की आवाज़ें आनी जाती हैं जब हम कच्चे पे जाते हैं। जैसे ही हमारी गाड़ी किसी जंप में लगती है तो आवाज़ आती है। तो आइए मैं आपको दिखाता हूँ कि ये मसला क्या है, ये किट कैसे चेंज करनी है, ये मिलती कहाँ से है, इसकी प्राइस क्या है, और मैं आपको पूरी डिटेल। ये देखें, इसके ऊपर ये लिखा भी है NTC अल्टीमा। NTC वालों की हर चीज़ ये गाड़ियों की मिल जाती है, किटें ये वगैरह। एक पिनें नहीं मिलती। अक्सर लोग ये गलती करते हैं कि इसकी रबड़ें वगैरह चेंज नहीं करते, बुश वगैरह ये चेंज नहीं करते, ये चेक नहीं करवाते, मैकेनिकल हज़रात भी चेक नहीं करते, तो इससे ये ख़राब हो जाती हैं और पिनें भी ख़राब हो जाती हैं, इससे काफ़ी नुकसान होता है। तो ये लाजमी चेंज किया करें, रिप्लेस किया करें ख़राब हों। तो आइए इनको चेंज करते हैं अभी। अच्छा ये देखें, अभी प्ले देखें, इसको मैं ला रहा हूँ तो कितनी प्ले आ रही है ये इस पेन में प्ले है। ये देखें, ये देखें, ये प्ले आपको नज़र आ रही है, ये इन पेनों में प्ले है। और इसके ये बूट ख़राब है ना, जिस वजह से ये प्ले आ रही है। मैं खोल के आपको दिखाऊंगा। वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों को शेयर लाजमी करें, दोस्तों के साथ लाजमी शेयर किया करें ताकि और भी लोगों को देखिए हुनर पहुंच सके, ये बात समझ आ सके कि गाड़ियों में काम कैसे होता है, क्या क्या मसले होते हैं, क्या क्या चीज़ मार्केट से मिल जाती है, क्या चीज़ नहीं मिलती। तो ये लाजमी शेयर किया करें। पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो फॉलो लाजमी करें ताकि आपको मज़ीद आने वाली जो वीडियो इंपॉर्टेंट वीडियो होती है बात आपको जिससे फ़ायदा हो सकता है तो वो लाजमी आप तक पहुंच सके। तो आइए देखते हैं, खोलते हैं इसको आप। हाँ ये देखें, यहाँ पर मैंने इसको खोला है। ये देखें, इसके ये जो बूट होते हैं ऊपर, ये किट में अंदर मौजूद है, मैं लगाऊंगा। ये देखें, ये यहाँ पर मौजूद ही नहीं है। ये लगाने का क्या तरीका है ये भी वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। अभी मैं इसको लगाऊंगा, ये भी अभी यहाँ से क्लीन भी करेंगे इसको। अभी इसकी जो पिने हैं इसको क्लियर करते हैं, इसे क्लिपर को बाहर खोल लेते हैं, ठीक है। इसमें सारा आपको मैं दिखाऊँगा इस वीडियो में, आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। देखते हैं, चलें अभी इसको मैं खोल लेता हूँ बाहर। इसकी जो बोल्ट लगे हुए हैं, इसमें प्ले देखें, ये देखें इसमें प्ले, ये बूट इसका आगे से जो है ये टूटा हुआ है, यहाँ पर इसमें प्ले देखें, इससे कोई फ़ायदा। अभी इसको हम क्लीन करते हैं ले जाकर। ब्रेक पैड भी इसके कमज़ोर है। आइए किट उठा के अच्छा देखें, ये एक चीज़ मैं आपको यहाँ क्लियर करना है। असल जो इसके होते हैं ये बूट होते हैं, यहाँ पर वीडियो में आपको दिखाऊँ। जैसे कि पहले आपने देखा था इसमें ऐसे बहुत ज़्यादा प्ले थी ना, अब ये जो बूट है इसका ये ऐसे लगेगा। ये जो बड़ी साइड है यहाँ पर अंदर जो जगह आपको कट नज़र आ रहा है ना, ये छोटा कट उसमें डल के ये जगह यहाँ पर ये फिक्स हो जाएगा। जब ये यहाँ पर फिक्स हो जाएगा तो इसके अंदर से ये पिन गुजरेगी ऐसे। देखिए यहाँ पर ये पिन, ये बुश है इसका, तो ये पिन जब इससे अंदर से यहाँ से गुजरेगी तो ये प्ले यहाँ से ख़त्म हो जाएगी। अब ये जो किट है हमारे पास, जो किट है, किटों में फ़र्क भी हो सकता है। तो यहाँ पर जो क्लिपर हैं, ये क्लिपर किसी और मॉडल के लगे हुए हैं ना, थोड़ी अल्ट्रेशन हुई है पीछे इसके साथ, तो इनमें फ़र्क है। इनमें ये वाला बुश नहीं है, आगे का बुश। अब इसमें हमने अल्ट्रेशन क्या की है, 2 अल्ट्रेशन की हैं। ये 2 थी, एक तो ये रबड़ देखें। अब ये इसमें गैस बन रही थी, मैंने यहाँ पर छोटा सा कट लगाया ब्लेड की मदद से, ऐसे करके हल्का सा, क्योंकि जब इसको मैं यहाँ डाल रहा था गैस लगा के तो ये ऊपर वापस आ जाता था, इसके अंदर गैस बन रही थी। यहाँ से इसकी गैस एयर रिलीज़ करने के लिए तो उसको मैंने यहाँ पर, अब मैं ये देखें, यहाँ पर मैं इसको छोड़ रहा हूँ तो ये पीछे वापस आ रहा है, ठीक है। ये यहाँ से एयर इसकी हमने रिलीज़ करनी है अभी, क्योंकि हमने ग्रीस लगानी है इसको। पहले इसको ये करेंगे,
अभी देखिए ये यहाँ पर रुक रही है। असल जो चीज़ है अब ये देखें, आगे वाली जो प्ले है वो तो ख़त्म होगी, ये बैक वाली प्ले बाकी है। अभी इसके लिए ये क्या चीज़ यूज़ करनी है हमने, ये चीज़ इसका जो ये वाला बूट है ना, ये ख़राब नहीं होना चाहिए। और ये जगह जो नीचे है ये बिल्कुल साफ़ होनी चाहिए यहाँ से, क्योंकि असल काम तो यहीं पर है इसका। इसको लगाने का तरीका देखिए, यहाँ पर एक साइड में ऐसे रख लिए और ऐसे दबाएंगे आपकी मदद से ऐसे, और ये जब बीच में बैठ जाएगा, अब देखिए यहाँ ऐसे, अब बिल्कुल देखिए, अब जब ये बैठ जाएगा तो खींचने से भी बाहर नहीं आ जाएगा। ये अपनी जगह से कट बैठ गए। अब ये जो इसका बुश बन गया, ये जो इसमें प्लेट थी, अब इसमें यहाँ पर डालना है ऐसे, जिसको ये सोचिए आप यूज़ करने लाजमी। देखिए यहाँ पर इसके भी लगाने का कुछ ऐसा ही तरीका है। यहाँ पर आपने बिल्कुल तसल्ली से देखना है, आपको समझाने का ये तरीका कि यहाँ पर अंदर ग्रीस लगाना ज़रूरी है। इसका जो बूट है वो मैं लगा देता हूँ, ठीक है। ये देखें, इसका भी ऐसे ही कुछ है। अभी इसको ग्रीस लगाते हैं। इसी तरह से इसको भी हम यहाँ लगाएंगे, ठीक है। देखिए अब ये क्या फ़ायदा होगा, ये देखें, ये देखें, इनमें बिल्कुल इतनी सी भी प्ले नहीं है अभी। अब इसके क्या फ़ायदा होगा, एक तो ये क्लिपर बहुत ज़्यादा महंगे हैं, तो मार्केट से इसकी ये किट मिल जाती है। ये देखें, तो ये अल्टीमेट सी वालों की है। तो ये प्ले आपने पहले भी देखी होगी, अभी भी देख लिया आपने प्ले, तो उम्मीद है ये बातें आपको समझ आ गई होंगी। अभी इसको जाके लगाते हैं साथ, और उसके बाद गाड़ी को चला के चेक करते हैं। अभी देखें यहाँ पर, अभी इसका टायर भी नहीं लगा। अभी देखें इसमें बिल्कुल कोई प्ले नहीं है ना, बिल्कुल इसमें पहले यहाँ पर यानी कि आधी इंच प्ले थी, अब ये इसमें बिल्कुल प्ले नहीं है। जब ये टायर लग जाएगा तो ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा, इसका कोई प्ले नहीं होगी।